तो फ्रेंड आप अगर रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है फ्रेंड, क्योंकि रेलवे पूरा साल भर थोड़ा थोड़ा करके वैकेंसी निकालता रहता है फ्रेंड। तो आपको अगर नोटिफिकेशन चाहिए कब वैकेंसी निकल रहा है, कोई जॉब संबंधित नोटिफिकेशन चाहिए, कोई मल्टी न्यूज संबंधित और मल्टी इनकम प्लान भी चाहिए, तो दोस्तों हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड, क्योंकि हम आपको बीच बीच में ऐसे ही जॉब संबंधित नोटिफिकेशन देते रहते हैं फ्रेंड और इनकम सोच वीडियो भी लाते रहते हैं फ्रेंड। चलिए दोस्तों वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। आप अगर रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है फ्रेंड। तो क्योंकि दोस्तों रेलवे साल भर वैकेंसी निकलता रहता है, तो यहाँ पे अभी ज्यादा वैकेंसी नहीं है, कुछ गिने चुने वैकेंसी है फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए सितंबर 13, 2019 तक, मतलब सितंबर 13 तारीख तक ही आप इसको आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। जी हाँ दोस्तों, आवेदन करने का अंतिम तिथि 13 सितंबर तक है, 13 सितंबर तक है। और यहाँ पे रेलवे वैकेंसी डिटेल कुछ इस प्रकार है। ये स्पोर्ट कोटा का वैकेंसी है दोस्तों, 21 पद है दोस्तों, 21 वैकेंसी है दोस्तों। और एज लिमिटेशन यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, 1/1/2020 तक, 1/1/2020 तक आपको कम से कम 18 साल होना चाहिए फ्रेंड। 18 साल मैक्सिमम, मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम यहाँ पे 25 साल, मतलब 18 से 25 साल तक ये वैकेंसी आप आवेदन कर सकते हो, उम्र का आवेदन कर सकते हो। और यहाँ पे SC ST OBC और के लिए भी कुछ एज लिमिटेशन अलग है दोस्तों। आप इनका ऑफिशियल वेबसाइट में जाके देख सकते हैं फ्रेंड। तो यहाँ पे कुछ अच्छा खासा पे भी है, तो यहाँ पे क्लास 2 10 वाला भी आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड पूरा डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है रिक्रूटमेंट वाला, वहाँ पे भी जाके आप इसको देख सकते हैं फ्रेंड। चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर दीजिएगा फ्रेंड, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए फ्रेंड। आप अगर सोच रहे हैं आवेदन करने के लिए, तो यहाँ पे आप अगर जनरल और OBC है तो आपको लगेगा 500 रुपीज, और SC ST के लिए लगेगा 250। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पे आप इसको ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं फ्रेंड। तो यहाँ पे जॉब लोकेशन भी यहाँ पे उनका नोटिफिकेशन दिया हुआ है फ्रेंड, तो आप वहाँ पे देखते भी साउथ ईस्ट रेलवे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे कोलकाता GSP पे पिन कोड नंबर है 70004 3 दोस्तों। तो आप इसका जो रेलवे का ऑफिशियल वेबसाइट है www.railway.com, तो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट में नोटिफिकेशन में जाके भी ये आप ऑनलाइन देख सकते हैं फ्रेंड, क्योंकि रेलवे का समय समय पे बहुत ज्यादा वैकेंसी या रिक्रूटमेंट निकालता रहता है। तो आप अगर जॉब करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं फ्रेंड। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे लाइक दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए फ्रेंड। किसी को चाहिए तो शेयर करें। ओके दोस्तों, गुड बाय।